सबसे पहले लेना है हम लोगों को द मेटल कॉल जिंक के बाद हमें लेना है सल्फ्यूरिक एसिड डाइल्यूट, जिसमें आपको पानी को ऐड करना पड़ेगा। पानी ऐड करके आप इसको डाइल्यूट कर सकते हैं। फिर हमें मिलाना है जिंक प्लस सल्फ्यूरिक एसिड को। मिलाने के बाद आपको एक रिएक्शन देखने को मिलेगी जिसमें बनता है सॉल्ट प्लस हाइड्रोजन गैस। हाइड्रोजन गैस का टेस्ट आपको करना पड़ता है, बोर्ड्स में जरूर आता है। तो कैसे करेंगे, चलते हुए मैच स्टिक को टेस्ट ट्यूब के माउथ तक लेके जाएंगे तो एक पॉप साउंड आएगा और कैंडल आपकी बुझ जाएगी। थैंक यू सो मच फॉर द मोर वीडियोस, चैनल को सब्सक्राइब